आपने अक्सर ये नोटिस किया होगा कि हमारी हड्डियों से चटकने मतलब क्रैक्स की साउंड आती है जब भी हम अपने हाथों या पैरों की उंगलियों को खींचते हैं तो। लेकिन ऐसा होता क्यों है, इसका जवाब आपको आगे मिलेगा, बस वीडियो पूरा देखना। तो देखो, जहां से ये साउंड आती है वहां के हड्डियों के बीच ज्वाइंट्स होते हैं और उन ज्वाइंट्स के बीच लिक्विड होती है जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, और इसका काम मूवमेंट को इजी करना होता है और ज्वाइंट्स में फ्लेक्सिबिलिटी बनाए रखना होता है और हड्डियों को आपस में टकराने से रोकने का होता है। और जब भी हम फिजिकल एक्टिविटीज के दौरान या फिर ऐसे ही हड्डियों को खींचते हैं तो ये लिक्विड भी खींचती है, जिससे लिक्विड में बबल्स बन जाते हैं। जब ये फूटते हैं तो इसे क्रैकिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। जितना हो सके शेयर कर दो और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना।